Okay, so we'll just start. Good afternoon, everyone. I am Ayush Kumar. I'm your host for today. And today I welcome you all to this entrepreneurship session by one of our alumnus from Chaminas Nanya, Mr. GTS Agarwal, and the CEO of Seven Foods, Shevan Foods, actually. Sorry. So this session is being organized by Entrepreneurship Cell Chaminas Nanya, along with Center for Innovation and Entrepreneurship. Our speaker is an, as I already told you, is an alumnus of Jamia Millia Islamia and is also the CEO and founder of Sevan Foods. And it is an honor for us to have one of our alumni among us to guide us in this session. Okay, sir. Okay, sure. Thank you, Ayush. So, hi everyone. My name is Gitesh, and I think that Ayush ne brief to bata hi diya. I believe that most of you are from different courses, right? सारे बीटेक से या कुछ लोग बीटेक कुछ बीकॉम कुछ इको सर सारे अलग अलग कोर्सेज से हैं सारे अलग अलग कोर्सेज हैं ओके एंड दिस इज बेसिकली योर इंटेल इज योर सेंटर फॉर इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप वाले ना जी और आप लोग तो बैठे हैं वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या इज इट कॉलेज देखो हाउ इज द कॉलेज ओपन For final year students, it is open, but for the others, the years it is not open yet. Like for third year and fifth year students, it's open. And for others, it is just in online mode. So, kind of the complete college we talk about, it is in hybrid mode. I think okay, sir, just a minute. Okay, no, that one is yeah. So I was saying that it is kind of in hybrid mode. For some it is offline and for some it is online. And some I mean just only the final year students. For them the college is offline, but for other years it is online. And we hope ki jaldi ho jaye sab se offline so that because obviously offline has a different vibe and all that. Because online I think does not fulfill the same thing. Okay, great. So I will tell you about my journey at Jamia and uske baad maine kya kya kiya. So that you guys are able to relate in a much better manner. Okay. So and I will keep my the mode of communication will be both Hindi and English. Okay. So that it you guys are able to relate to it. Okay. Yes. Okay. So मैंने जामिया join किया था in 2014 and I joined the BTech mechanical program. So 2014 में जामिया जो था इट वॉज वेरी डिफरेंट कम्पेयर टू व्हाट जामिया इज टुडे ओके अभी के टाइम पर गिवन देयर इज कोविड कैंपस बंद पड़े हैं अपॉर्चुनिटीज आपको सारी की सारी अपॉर्चुनिटीज आपकी ऑनलाइन शिफ्ट हो गई है बैक इन आवर डेज वर्ल्ड वॉज वेरी डिफरेंट देयर वॉज नो स्टार्टअप कल्चर एज सच राइट 2014 में ओनली आपका शायद मोस्टली क्या था जोमैटो ओला भी हमारे टाइम पे स्टार्ट हुआ था उबर भी हमारे टाइम पे आया था Zomato भी almost अभी start हुआ था 2014 almost 7-8 years back right so that was like the period where startups was beginning to rise ठीक है इंडिया में वो कल्चर बन रहा था इकोसिस्टम बन रहा था एंड बिकॉज वी वर इन इंजीनियरिंग तो हमारे टाइम पे ऐसा रहता था कि as like new join like anyone who joins the college for the very first time aap log sab bahut excited rehte ho same way we were very excited ki we have to try everything in our college join every possible club get a very good cgpa join internships from the very first year right do research projects write research papers go on trips with college friends so matlab ye sab chalta tha right So, मैं अपनी जर्नी बताता हूँ 2014 से ही आई स्टार्टेड वन ऑफ द थिंग्स व्हिच आई नोटिस्ड वाज दैट जामिया के अंदर इन बैक इन 2014 देयर वर ऑलमोस्ट नो क्लब्स ओके कोई कॉलेज क्लब नहीं होता था सो आई रिमेंबर दैट माय ग्रुप और माय टीम वाज द वन जिन्होंने पहले क्विज क्लब स्टार्ट किया ओके आई थिंक कुछ प्रॉब्लम आ रही है कुछ क्या है वॉइस नहीं आ रही है नहीं सर आपकी वॉइस ठीक है आई थिंक देयर इज सम प्रॉब्लम उनकी साइड में प्रॉब्लम है यस सो जैसे आई रिमेंबर दैट बैक इन आवर डे व्हेन आई जॉइंड द कॉलेज my goal was very clear that my 30% of my time will be towards academics theek hai aur wo 30 bhi kabhi hota nahi tha wo bhi sirf 4-5% hota tha but rest 70% jo hoga wo extra curriculars mein rahega aur cheezon mein rahega so I remembered that I started hustling from the very first year pehle saal mein I opened I think 3-4 clubs in my college so jaise quiz club ho gaya
राइट, सोशल इम्पैक्ट का क्लब एक हो गया, एंड आई थिंक दैट इस उसके अंदर आई थिंक सादिया हैज आल्सो जॉइंड राइट. I saw. Yes, sir. Aghaze Taleem, Sadia. So Sadia, I think, is here. So Sadia and I started Aghaze Taleem, right? So it was just an idea which we were thinking about when we were like, मतलब ऐसा कुछ concrete नहीं था, but I'm just giving an example कि हम how did we approach things in back in 2014 to 2018 वाले period में, when technology was not that mainstream. आज के date में 10,000 apps हैं हर चीज के लिए, but back at that time हमारा focus ये था college में कि we want to get a good job. And good job के लिए diversity in your profile is very important, right? So आप हर चीज करो, certificates collect करो, आप अच्छे-अच्छे courses में online enroll करो. 2014 में कोई भी edtech courses भी नहीं होते थे online, right? जैसे आज की date में आपको हर चीज का एक program मिल जाता है ना, YouTube पे मिल जाता है course, आप Python, Tableau का हर चीज का देख लेते हो. पहले कुछ नहीं होता था ऐसा. हमारे time पे it was very very fixed कि you have to get a good CGPA, do a good internship, and then wait for the placements. Season to begin in third year, right? End of third year or fourth year beginning. Aaj ki rate mein it is like you don't even have to wait for placement season to begin at Jamia. You guys can pursue jobs parallelly to your BTech or BCom or whatever, right? Aapko internships mein itne paise mil jate jitne hame back in our times hame shayad pura salary milti thi, hai na? So our time was a little bit different compared to your time, and aapke aane wale 3 se 4 saal mein bhi pura change ho jayega. When you guys will be in my position and you will be conducting such seminars, think here, हमारे time में भी तो समझ रहा था, right? So basically, अब मैं अपना थोड़ा example बताता हूँ. As I was saying about myself, I did mechanical engineering and 2014 से 2018 में मैंने किया था. My entire journey can be summed up in the sense that I was a hustler. मैं academics में भी okay focus रखता था, just इतना कि हाँ ठीक है शॉर्टलिस्ट आ जाए सारे इंटरव्यूज में, और बाकी सारी चीजें ये रहता था कि सिर्फ एक्स्ट्रा करिकुलर्स करने, क्लब्स खोलने, सोशल इंपैक्ट का पैशन था, तो वी ओपन इनएक्टस. इनएक्टस आपके कॉलेज में अभी भी होगा राइट? इनएक्टस होगा, क्राई जीएमआई. यस सर, इनएक्टस है अभी, क्राई है, सीडीआर है, बहुत सारे से. हां, क्राई जीएमआई, इनएक्टस हो गया, आगाजे तालीम हो गया राइट, आपके क्विज सोसाइटी हो गई बीटेक की, मतलब बहुत सारी चीजें स्टार्ट करी थी. आई थिंक दैट नाउ पीपल आर कैरिंग इट विद देम, हर साल नया स्टार्ट होता रहता है कोई ना कोई. एंड टेडेक्स करवाया था हम लोगों ने राइट. सो मतलब फोकस ये था कि ओवरऑल पर्सनालिटी ग्रूम करनी है बाय डूइंग एवरीथिंग पॉसिबल. ओके, सो एक चीज तो ये थी जो हम लोगों ने स्टार्ट करी थी, एंड मोस्टली आई वाज वेरी पैशनेट अबाउट ऑल दीस थिंग्स, तो मेरा फोकस यही रहता था. दूसरा मेन चीज व्हिच आई टुक एज अ डिसीजन वाज के I was pretty sure कि यार जामिया में placement का जो status है बहुत खराब है right? And I was from mechanical, तो mechanical की placements वैसे ही नहीं होती इंडिया जैसी कंट्री में. कंप्यूटर साइंस की तो फिर भी हो जाती है, तो मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल सबके बुरे हाल थे. एंड हमारे सिर्फ एक या दो कंपनी थी ढंग की, जो थी L&T और Siemens. ओके, अब इसमें अगर आपकी नहीं हुई प्लेसमेंट तो आप भूल जाओ, आपको कहीं भी होने वाला है उस, फिर आपको गेट बचता है या फिर MBA बचता है राइट. तो मेरे पास भी यही ऑप्शन थे. थर्ड ईयर तक आई थिंक थर्ड ईयर के एंड में बाई गॉड्स ग्रेस एक प्लेसमेंट मिल गई थी मुझे, विच वॉज इन विप्रो. बट आई वॉज अ नॉन टेकी पर्सन, मेरे को कोई विप्रो में जाने में इंटरेस्ट नहीं था, मेरे को वहाँ कोडर नहीं बनना था, तो आई टुक अ डिसीजन कि मैं विप्रो नहीं जा रहा हूँ. फोर्थ ईयर में फिर हम लोगों ने क्या किया था, बिकॉज ये मैंने आगाज तालीम स्टार्ट कर दिया था साध्या के साथ, आयांश के साथ, तो और बहुत सारे लोग थे, मतलब पूरी टीम थी. सो वहां से इंक्लिनेशन स्टार्ट हो गया कि यार सोशल सेक्टर में कुछ करना है, ठीक है, एंड दिस इज अ फील्ड व्हिच इज स्टिल अनएक्सप्लोर्ड, कुछ क्रेजी करना है इसके अंदर. तो फंडा क्लियर था कि यार अब बीटेक कंप्लीट होने वाली है, पर जॉब में जाना नहीं है. सो व्हाट आई डिड वाज आई स्टार्टेड अप्लाइंग टू फेलोशिप प्रोग्राम्स. ओके, इंडिया में बहुत सारे होते हैं ना, जैसे आपके गांधी फेलोशिप, यंग इंडिया फेलोशिप, टीच फॉर इंडिया फेलोशिप, देन लैम फेलोशिप एंड ऑल दैट, लैम फेलोशिप. तो हर एक डोमेन के लिए एक फेलोशिप खोल चुकी है, और आज की डेट में तो आई थिंक 300-400 फेलोशिप प्रोग्राम्स हो गए. मेरे टाइम पे 4 थे गिनकर अच्छे वाले, तो मैंने चारों में अप्लाई किया, सब में हो गया था. तो आई थिंक 3 में गया था, सॉरी 3 में हो गया था, विच वॉज 1 वॉज टीच फॉर इंडिया, 1 वॉज गांधी, एंड 1 वॉज यंग इंडिया फेलोशिप. तो मैंने उनसे डिसीजन ये लिया कि मेरे को यंग इंडिया फेलोशिप करना है. और मैं बताता हूँ क्यों डिसीजन लिया था वो भी. बेसिकली क्या रहता है कि
जो ये फेलोशिप प्रोग्राम्स होते हैं ना, दो टाइप के होते हैं। एक होता है जिसमें आपको सैलरी मिलती है, 2 साल आप कॉन्ट्रीब्यूट करते हो और आपको दे पे यू एंड देन यू वर्क इन सम ग्रासरूट एनजीओ या ग्राउंड पे जाके आप काम करते हो। दूसरा होता है एकेडमिक फेलोशिप जो मैंने ली थी, विच वॉज यंग इंडिया फेलोशिप, जिसमें हमें अशोका यूनिवर्सिटी में पढ़ाया गया था। ओके, इस फेलोशिप में क्या था कि 1 साल का लिबरल आर्ट्स की मास्टर्स की डिग्री मिलती है एंड आपको ऑलमोस्ट दुनिया के सारे बड़े प्रोफेसर लाइक ऑलमोस्ट पीपल फ्रॉम हार्वर्ड, professors from IIT, IIMs, they come and teach you. Okay, so I think that personality was majorly shaped because of the Young India Fellowship also. Okay, that was a very very important factor. Okay, this fellowship played up. It was like one of the premier engineering college, premier liberal arts colleges in India. पहला liberal arts university India में जो थी वो अशोका थी, वहाँ पर आया एनरोल, मेरा इस fellowship में selection हो गया था। So, मेरी जो जर्नी थी वो ऐसे थी कि आई स्टार्टेड विद मैकेनिकल इंजीनियरिंग, रियलाइज किया मैकेनिकल नहीं करना, एक्सपेरिमेंटेड इन फोर्थ ईयर के यार चलो सोशल इम्पैक्ट का कुछ एनजीओ खोलते हैं और आवाज़ तालीम खोला, वो चल पड़ा। पहले साल में हमारा हिंदुस्तान टाइम्स पर फोटो पब्लिश हुआ था बहुत बड़ा, एंड देन आई टुक अ कॉन्शियस कॉल कि ठीक है अब सोशल इम्पैक्ट ही सही, चलो इसमें करियर बनाते हैं। फिर अशोका यूनिवर्सिटी में लिबरल आर्ट्स का प्रोग्राम किया 1 साल का। ओके, तो मेरी प्रोफाइल लेना का एक क्लियर बन गई थी कि सोशल इम्पैक्ट के आसपास कुछ करना। तो अशोका जब कंप्लीट हुआ, आई देन गॉट अ जॉब एट सत्वा, जिसकी आप एड्स बहुत देखते होंगे आजकल लिंक्डइन पर, राइट? सत्वा कंसल्टिंग या मैनेजमेंट कंसल्टिंग का जो एक आता है सोशल इम्पैक्ट कंसल्टिंग। सो फिर मैंने 1.5 से 2 साल आई जस्ट फोकस ऑन माई जॉब, यहाँ पर आई माई जॉब एज अ मैनेजमेंट कंसल्टेंट वॉज टू वर्क ऑन स्ट्रेटेजी ऑफ नॉन प्रॉफिट्स, strategy of foundations, strategy of CSRs, prepare roadmaps, do project management, those sort of things, right? Hardcore non-tech wala tha, but making presentations. So social impact mein main play kar raha tha, B.Tech se lekar job tha, okay? That was my journey from Jamia till Satwa. एक बार जब वो कंप्लीट हो गया, देन प्रॉब्लम क्या हुई थी, मैं 2019 में मेरा फेलोशिप खत्म हो गया, मैंने ये ज्वाइन किया था सत्वा, 2019 में आ गया कोविड। ओके, अब पूरी मेरी जॉब जो थी ऑलमोस्ट आई थिंक 12 to 6 months इनिशियली वो पूरी कोविड में निकली, एंड कोविड में एक चीज क्लियर हो गई कि यार सोशल इम्पैक्ट में कंसल्टिंग बहुत कर ली है, आई एक्चुअली नाउ नीड टू स्टार्ट अप लाइक आई वुड से कुछ इसमें बड़ा करना, अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूं तो। सो द ओनली वर्ड विच केम इनटू माय माइंड वाज कि यार धंधा स्टार्ट करना है और आई वांट टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर। के अब बहुत हो गया कि यू आर वर्किंग फॉर अदर्स टू डेवलप देयर स्ट्रेटजीज, इफ यू हैव द स्किल्स ऑल बाय योरसेल्फ एंड यू हैव हसल्ड अ लॉट इन योर कॉलेज, यू हैव गुड कम्युनिकेशन, यू हैव ओके ओके ठीक है, आपको पता है कि थोड़ा बैंक बैलेंस है, सिक्योरिटी है, तो आई टुक दैट रिस्क के ठीक है यार अब सब छोड़ के नाउ आई वुड डू I would jump into entrepreneurship. Yeah. Like all the ingredients are there. You just have to kind of cook the food. Yeah, वो indicator की भी ज़रूरत नहीं थी। आप एक example सोच के देखो। अगर मैं ये startup word हटा दूँ, India के अंदर अगर 100 crore लोग हैं, example ले, 100 crore में से jobs कितने कर रहे होंगे? Hardly 2 crore. Okay, not even that, right? 2 से 3 crore लोग job कर रहे हैं। और बाकी लोग क्या कर रहे हैं? बात rest of the people are actually working for themselves, right? Small scale businesses ही तो चला रहे हैं, right? So startup is nothing but a small like a business opportunity जिसका आजकल एक fashion बन गया है startup कहने का, right? अगर आप देखोगे Indians आपको Indians basically almost maximum of Indians आपको ये small scale businesses और large scale businesses में ही मिलेंगे। job sector तो बहुत छोटा है, service sector में कितने मतलब है काफी ज्यादा लोग हैं, but still if you compare के जो अपने गांव में लोग रह रहे हैं या tier 2 cities में रह रहे हैं, वो दुकानदारी जो कर रहा है इंसान, he is also an entrepreneur, right? वो भी तो अपनी दुकान खुद से चला रहा है, he is also earning for himself. तो यही मेरे को एक clear clarity मिली थी कि यार I probably don't want to work now, probably I will experiment in during this COVID phase with my own startup, okay? And to be very honest, धंधा build करने के लिए you just need the mindset of a person who is building the business. You don't need very good English, you don't need good command on
टेक टूल्स ऐसा कुछ नहीं चाहिए होता. इफ यू हैव क्लैरिटी ऑफ माइंड कैसे करना है, मतलब सॉरी क्या करना है, कैसे करना है, अपने आप समझ आ जाता है. एक चीज ये क्लैरिटी ले आओ कि आपका एक क्लियर दिमाग में पिक्चर होनी चाहिए कि यार मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ एंड मैंने अपने बीटेक में एक प्रॉब्लम रियलाइज करी कि इंडिया के अंदर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की जो डिमांड है डिग्री की वो तो बहुत है लेकिन इसके लिए कोई जॉब्स नहीं और इसमें लोगों के स्किल सेट बहुत पुअर है. राइट, एग्जाम्पल दे रहा हूँ. तो आप में अगर किसी को एक आइडिया आया कि यार आई विल रिवाइव मैकेनिकल इंजीनियरिंग बाय प्रोबेबली क्रिएटिंग एन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जिसपे सारे मैकेनिकल इंजीनियर्स अपने आप को ग्रूम कर सके, राइट, तो क्लियर क्लैरिटी है दिमाग में. बट आप क्योंकि मैकेनिकल इंजीनियर हो आपके पास तो कोई स्किल सेट है ही नहीं टेक प्लेटफॉर्म बनाने के, राइट, तो वो सारी चीजें जो होती है ना वो सारी आपको उसके लिए बहुत सारे रिसोर्सेज है मार्केट में अवेलेबल. यू कैन गेट अ टेक सीटीओ, ठीक है, यू कैन गेट पीपल हु आर पैशनेट अबाउट द सेम आइडिया एंड देन आप आउटसोर्स कर दो अपनी टेक्नोलॉजी किसी से बनवा लो. बट एज अ फाउंडर और एज अ पर्सन हु इज बिल्डिंग अ धंधा और अ बिजनेस आपको सिर्फ एक क्लैरिटी चाहिए कि आप क्या बना रहे हो. वो उस प्रॉब्लम मतलब तीन चीजें चाहिए बेसिकली, चलो बताता हूँ. एक तो ये है कि आप क्या बना रहे हो, राइट, उस पे मैटर करता है और उसकी टोटल मार्केट साइज कितनी है, ठीक है, उस टोटल मार्केट साइज में पहली चीज है टोटल मार्केट साइज कितनी है. दूसरा आप उस मार्केट में ऐसा क्या बना रहे हो जो अगला दूसरे कॉम्पिटिटर से अच्छा है, राइट, तो आपके प्रोडक्ट को 10x टाइम्स बेटर होना पड़ेगा दूसरे प्रोडक्ट से. अगर नहीं है तो आपका कोई प्रोडक्ट क्यों लेगा, राइट. मैं अगर राजमा चावल बेच रहा हूँ और आप भी सेम राजमा चावल बेच रहे हो तो हम दोनों को डिफरेंशिएटर नहीं है तो मेरे से ही खाएगा इंसान या आपसे खाएगा, है ना. कोई एक रीजन नहीं है ना कि सारे कस्टमर मैं पकड़ दूँ. पैसा बना भी पा रहे हो या नहीं. अब आज की डेट में अगर मैं बोलूँ की अगर मैं हेडफोन्स बेचना चाहता हूँ तो कॉम्पिटिटर बेच रहा है 100 रुपए के और मैं बोलूँ की 50 रुपए में बेचूंगा. आप 50 रुपए बेच के पैसा तो कमा लोगे लेकिन आप रेवेन्यू तो कमा लो लेकिन प्रॉफिट नहीं आया ना आपके पास, समझ रहे हो. आपको ये भी देखना है कि इसमें कितना मार्जिन है, बेसिकली ग्रॉस मार्जिन कितने हैं, इसमें पैसा बनाया जा सकता है आपके प्रोडक्ट से, राइट, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. तो मेरा जो जर्नी था ना तो मैंने स्टार्ट किया मुझे कुछ भी नहीं पता था. मैं तो सीधा कूद पड़ा था इन द बिजनेस विच वी वर टॉकिंग अबाउट सेवन फूड्स. आई सिंपली फाउंड आउट दिस प्रॉब्लम कि यार इंडिया के अंदर देयर इज no organized market for affordable food play. affordable food जैसे हम लोग कॉलेज में जब जाते थे कैंटीन्स में खाते थे, right, quality बेकार होती थी हमेशा, खाने की स्कूल में भी बेकार होती थी. I thought कि why not start a canteen chain जहाँ पर value for money good quality food items मिले और ये इंडिया की सबसे बड़ी canteen chain बनाएगी इसमें, right. तो अभी जो मेरा model है ना अभी it is still going through a lot of I would say ups and downs. अभी हम fix सोच रहे हैं कि market में कहाँ पर position करें इसको. So I would say मेरा भी मेरे को भी एक साल हो गया चलाते हुए लेकिन अगर तो अगर मैं genuinely बताऊँ तो उसके अंदर भी I would say कि 70% of the times we have failed and 30% ही success मिला होगा. तो वो right formula लाने में कई बार बहुत time लगता है कई बार एकदम से आ जाता है. तो बट मैं आपको mindset समझा रहा हूँ कि startup कैसे build किया जाता है. आपको अगर कुछ भी build करना है ना आप अपने आसपास चीजों को नोटिस करना स्टार्ट करो, ठीक है, हर छोटी से छोटी चीज, कैसे कस्टमर कैसे कोई इंसान किसी चीज से इंटरेक्ट कर रहा है, राइट, किसी भी चीज से. मैं तो कह रहा हूँ कोई आप दुकानदार से पैसे भी ले रहे हो अपना कैश ले रहे हो तो एनालाइज कैन वी इंप्रूव दिस थिंग. आप एक पोहे की प्लेट खा रहे हो, राइट, एनालाइज के हाउ इज द पर्सन कंज्यूमिंग इट, हाउ इज ही गिविंग मनी फॉर इट, हाउ वाज दिस प्लेट मेड, राइट, how was the food made, where was it made, how the supply chain handled, who are the leading players. aise aap jo question karna start karoge na I am guaranteeing you ki probably within maybe 6 months ke alo 5 months ke alo 4 months ke alo aapko ek time aisa aayega aapko ek problem statement clearly dikhegi ki yaar ye gap hai market mein bahut bada and fir us gap ke hisab se jab aapko gap dikhega na fir aap apna solution design kar paoge. हमारे केस में क्या था मेरे पास गाइडेंस नहीं थी. मैं तो कूद जब पढ़ा था आई हैड अ सॉल्यूशन इन माय माइंड बट मेरे को पता ही नहीं था प्रॉब्लम क्या है मार्केट में. बाद में समझ आया कि यार प्रॉब्लम तो कुछ और है एंड ये शायद हमारा सॉल्यूशन को चेंज करना पड़ेगा उसके साथ, राइट. तो आई एम जस्ट टेलिंग यू गाइस कि ये सारे चैलेंजेस आते हैं वेयर इन अभी जो आपके पास कॉलेज का टाइम है ना
अभी आप सिर्फ दो से तीन काम करो, आप स्किल करो एक तो अपने अपने आप को, सबसे पहले तो यू गाइस हैव टू डिफरेंशिएट योरसेल्फ्स के आर यू अ स्टार्टअप वाला पर्सन और नॉट, राइट? आप क्या धंधा मेंटालिटी वाले हो या आपको ठीक है यू आर ओके डूइंग अ 9 टू 5 जॉब एंड प्रोबब्ली वर्किंग वर्किंग लाइक दैट ओनली फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ, दैट इज ओके. लेकिन अगर आपका ऐसा है कि यार अभी वो क्लैरिटी नहीं है बिल्कुल भी, तो आई वुड ओनली रिकमेंड एट द प्रेजेंट अभी आप सिर्फ, जब अगर क्लैरिटी नहीं है तो अभी आप सिर्फ अपस्किलिंग करो, जॉब्स पे फोकस करो, राइट? जिस दिन वो क्लैरिटी आपको आएगी ना कि आई वांट टू बिल्ड अ धंधा, और वो क्लैरिटी कैसे आएगी, जिस दिन आपके हाथ में प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगा ना. आप आज के टाइम में बस ये करो कि स्टार्ट एनालाइजिंग द एनवायरमेंट अराउंड यू, लोगों को देखो कैसे किस चीज से इंटरेक्ट कर रहे हैं, हर चीज की रूट कॉज एनालिसिस किया करो. ओके, इफ यू आर यूजिंग ऑफ मोबाइल एप्लीकेशन, सोच के देखो कहाँ बना होगा, कौन डेवलपर्स थे इसमें, क्या टेक स्टैक है इसमें, क्या कोडिंग लिखी गई, क्या कोडिंग मैं पढ़ सकता हूँ, राइट? किसने यू आई डिजाइन किया, वो किस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा है, राइट? कितना पैसा है इस आइडिया में, क्या मैं इसका बेटर वर्जन बना सकता हूँ. वैसे आप एनालाइज करोगे तो आई थिंक आप एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट को ग्रैब कर लो, राइट? तो मतलब ऐसे इस टाइप से आप लोगों को बेसिकली कोई भी प्रॉब्लम या किसी भी स्टार्टअप को अप्रोच करना है, पहला सबसे पहला स्टेप है कि अपने आप मेंटालिटी बनाओ कि हाँ वेदर यू आर अ स्टार्टअप गाय और अ जॉब वाला गाय. सेकंड इज दैट स्टार्ट एनालाइजिंग के किस टाइप का आपको प्रॉब्लम्स आपके आसपास घूम रही है, राइट? तो यूजुअली इसमें यही रहता है कि आप जिस एनवायरनमेंट से आते हो ना, आपकी प्रॉब्लम्स ही उसी एनवायरनमेंट को रिफ्लेक्ट करती है. तो अगर प्रॉबेबली मैं तो किसान का बेटा हूँ, अगर एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो कई काफी टाइम आप ये देखोगे कि मेरे जो आइडियाज होंगे वो उसके आसपास होंगे, एग्रीटेक में हो सकते हैं, और वो जरूरी नहीं है मतलब, बट होता है ऐसा काफी हद तक, बिकॉज आपका जो एनवायरमेंट है वो बहुत इम्पैक्ट करता है आपके आइडियाज को. सो मतलब मेरा जो बेसिक एडवाइस आप लोगों को रहेगा वो यही रहेगा कि स्टार्ट एनालाइजिंग थिंग्स, स्टार्ट अपस्किलिंग योरसेल्फ्स, स्टार्ट फाइंडिंग प्रॉब्लम्स, ठीक है, क्वेश्चनिंग एवरीथिंग. आपको जहां पर प्रॉब्लम मिल रही है जस्ट कंसिडर द प्रॉब्लम एज एन अपॉर्चुनिटी, राइट? वैसे लेके चलो, वो अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी भी हो सकती है, छोटी भी हो सकती है, वो आपका जिम्मेदारी है सोचना है कैसे उसको लेवरेज करें. तो आई थिंक दिस इज इट. और बाकी अगर आप कॉलेज स्कूल में, तो आई वुड से नेटवर्किंग करो, दबा कर हां दीजिए. तो बस मैं भी सर लाइक अभी जितना आपने बताया प्रॉब्लम स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करते कैसे करते हैं, इसके बाद व्हिच आई थिंक व्हिच इज लाइक द बिगेस्ट प्रॉब्लम इम्प्लीमेंटेशन करने की भी स्किल्स है. आइडिया सिर्फ आइडिया में स्टार्टअप्स नहीं बनते, इम्प्लीमेंट कर अगर आप उसको ऐसे करोगे तो स्टार्टअप्स बनते हैं. मेरे हिसाब से आप आइडिया के बारे में तो सोचो ही मत कि वो चोरी भी हो जाएगा अगर, और चोरी किसी ने कर भी लिया तो उसकी अप्रोच क्या, आपको हाउ आर यू गारंटी कि उसकी जो अप्रोच होगी इट विल बी परफेक्ट, राइट? जो जो उन्होंने अप्रोच ली है उस स्टार्टअप को बनाने की आपके आइडिया के चुरा कर, हाउ कैन यू गारंटी कि वही अप्रोच उनकी बिल्कुल सही रहेगी? आपका एक आइडिया तो एक लेयर है ना, उसके ऊपर हजारों लेयर और आती है कि आप कैसे अपनी कंपनी बिल्ड करते हो, बहुत चीजें और अलग है ना. उस चीज की आप चिल मारो कि आइडिया चोरी रहता है, ऐसा कुछ नहीं होता. चोरी हो भी गया तो होने, तो आपको तो अपना प्रोडक्ट बनाना है ना. आज की डेट में क्या किया, ब्लिंकिट ने चोरी किया था उसका आइडिया, जेप्टो का, राइट? जेप्टो एंड ब्लिंकिट आर द सेम मॉडल्स, राइट? तो बट मार्केट में दोनों को मिल रही है बड़ी, दोनों इंप्लीमेंट कर रहे हैं. तो ऐसा कुछ नहीं होता कि आइडिया चोरी हो जाए, एक आइडिया पर 9 कंपनियां भी एग्जिस्ट करती है. अल्टीमेटली डिसाइड वो ये करेगा कि कौन सी कंपनी टिक रही है, जो कंपनी टाइम के साथ चेंज कर जाएगी और सही तरीके से यूजर की प्रॉब्लम को एड्रेस कर देगी, है ना? आपके कॉलेज में कम से कम 150 क्लब्स तो होंगे रहे, और कुछ क्लब्स ऐसे होंगे जो सेम चीज पे काम कर रहे हैं, है ना? तो वो क्लब लास्ट में जीत जाते हैं हमेशा जो एक्चुअली में प्रॉब्लम स्टेटमेंट को समझ पाए, या एक्चुअली में जो सही काम कर रहा है, सही बात पकड़ के चल रहा है. तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आइडिया चोरी हो रहा है, होने तो आपको अपने आइडिया पे कॉन्फिडेंस है ना, आपके अपने प्रोडक्ट पे कॉन्फिडेंस है. और आइडिया चोरी करने पे आजकल रूल्स भी होते हैं,
आईपीआर होती है, अगर आपका प्रोडक्ट रजिस्टर्ड और आपने उसका ट्रेडमार्क करवा रखा है तो ऐसे कोई चोरी करेगा तो यू कैन फायर अ केस, फाइल अ केस अगेंस्ट, तो एक चीज होगी ओके राइट। बट मेरे हिसाब से इतने अर्ली स्टेज पे कोई डरने की बात नहीं होती कि आपका आइडिया कॉपी हो जाएगा, आप पहले कुछ बनाओ तो सही, तब जाके बात करेगा आइडिया कॉपी हो रहेगी। यही बात है बट साथ में उसके आकाश भी है, उसके साथ में वाइब्रेंट है, बंसल है, सौ कोचिंग है, बायजूस है, राइट। तो सबने अगर एक दूसरे का आइडिया कॉपी कर लिया इसका मतलब ये थोड़ी आप एग्जिस्ट नहीं कर सकते। अगर आपका प्रोडक्ट बेटर है, आपकी सर्विस बेटर है तो कस्टमर आप पे ही आएगा, बात सिंपल है, राइट। आइडिया और आइडिया कॉपी होने से आप कैसे बचा सकते हो, अगर आपका आइडिया ट्रेडमार्क नहीं है, मैं कह रहा हूँ आपको मार्केटिंग तो करनी है अपने स्टार्टअप की, अगर ऐसा होता तो कोई भी कंपनी मार्केटिंग करती ही नहीं अपनी कभी भी, है ना। आइडिया कॉपी होने का डर तो बेकार रहता है, वो दैट इज लाइक वन ऑफ द थिंग्स वेयर इन विच इज स्टॉपिंग यू फ्रॉम इवन स्टार्टिंग अप। एंड मैं कह रहा हूँ कि मतलब स्टार्टअप सो सी प्रॉब्लम आज के डेट में क्या हो रहा है कि हर इंसान को स्टार्टअप कर रहा है, फोमो बन गया है बेसिकली कि यार मेरा फ्रेंड कर रहा है स्टार्टअप मैं क्यों ना करूं। ऐसे नहीं होते यार बिजनेसेस खड़े, जो आप शार्क टैंक पे देखते हो ना वो वैसे नहीं होते बिजनेस खड़े। आप खुद एग्जांपल लेके चलो, अगर आप शार्क टैंक पे जाते हो जजेस आपको बोलते हैं मैं आपकी 40% कंपनी खरीदूंगा, आप क्यों दोगे 40%? आप बोलोगे यार मैं सेम चीज के लिए कंपनी से लोन ले लूंगा, किसी बैंक से लोन लेके मैं तब बना लूंगा अपना प्रोडक्ट। आपको शार्क टाइम में ना वो आइडिया ज्यादा जाते हैं जिनको अपने आइडिया पर कॉन्फिडेंस नहीं होता, राइट, क्योंकि उनको पता है कि हमें लोन मिलना नहीं, हम रिस्क लेने वाले नहीं अपने आइडिया पर, तो इससे अच्छा शार्क्स के पैसे डुबा लेते हैं। सही बात है इन्वेस्टर्स, यार आप एक बार बताओ वेंचर कैपिटल जो आपके पास आई है इंडिया में स्टार्टअप में, ये कब आई है? आज से 5 साल पहले मैक्सिमम 10 साल हो गए, उससे पहले स्टार्टअप नहीं बिल्ड होते थे क्या? कंपनीज नहीं बिल्ड होती थी? वो तो हो जाती थी आराम से खुद से बिल्ड, लोग फैक्ट्रीज नहीं बोलते थे, राइट, वो कहां से होती थी? ऐसा कुछ नहीं है, आपको सिंपल बेसिक फंडामेंटल्स क्लियर करने हैं और ऑन पेपर आपका प्रोडक्ट इतना साउंड होना चाहिए कि आप अगर उसके लिए लोन लो, भैया मम्मी पापा से उधारी लो, आपको अंदर ही कॉन्फिडेंस रहेगा कि भाई लोन ले लिया बट प्रोडक्ट तो मेरा चलना ही है, देयर इज नो वे ये फेल होगा, राइट। तो वो कॉन्फिडेंस अगर नहीं है ना तो स्टार्टअप मत करना, मैं पहले कह रहा हूँ। पेन एंड पेपर पे बैठकर जब तक आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर क्लैरिटी नहीं आती कि एक एक रिस्क आपका स्टार्टअप का वो नहीं हो जाता ना रिजॉल्व, तब तक मत करना। तो रिस्क मतलब बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा हमने ये गलतियां करी है इसलिए मैं बता रहा हूँ। प्लानिंग लाइक प्रॉपर्ली क्लियर ना हो जाए तो सारे क्वेश्चन के तुम आंसर से करना पाओगे, हाँ ये मुझे ऐसे करना है और ये इस तरह से होना चाहिए। सिंपल है, आप ये सब भूल जाओ कि स्टार्टअप क्या होता है, वेंचर कैपिटल क्या होता है, क्या बिजनेस मॉडल होती है। आप आज से सोचिए, इमेजिन करो कि 10 साल पहले आपके फादर मदर है जिन्होंने अपने बिजनेस स्टार्ट करे, उन्होंने कैसे करे? आज के डेट में सब कमा ही रहे हैं ना, तो उनके टाइम पे जब कुछ नहीं था लेकिन उन्होंने तो कर लिए अपने मॉडल्स पड़े। आपका सिंपल फंडा ये होना चाहिए, बिल्कुल बेसिक्स क्लियर है ना कि ये मैं सपोज इट एक फैक्ट्री खोल रहा हूँ टॉफी की, ठीक है, तो ये टॉफी में आपकी क्या ऐसी चीज है जो मार्केट में आप चले की लिए, है ना। सिंपल बेसिक्स पे बात करूँ ना कि मैंने एक टॉफी ले आया, मार्केट में 100 टॉफी के ब्रांड्स है, मेरी टॉफी लेकिन उन सारी टॉफी से लंबा लास्ट करती है मुंह के अंदर और ज्यादा फ्लेवर देती है, ठीक है, और सेम प्राइस पर, तो आपके पास एडेड एडवांटेज है। तो जब आप मार्केट में उतारोगे एडवांटेज तो आपका प्रोडक्ट क्यों नहीं चलेगा, सोच के देखो ना, आपका प्रोडक्ट ही बेकार है तो मार्केट में कस्टमर तो कुछ रिएक्ट ही करेगा ना उस पर प्रोडक्ट। अगर आप एग्जाम्पल लेके चलो, आईफोन लोग क्यों खरीदते हैं और मे बी नोकिया का फोन क्यों नहीं खरीद रहा, आईफोन में कोई प्रोडक्ट में बेनिफिट्स है ना, बेटर प्रोडक्ट है, राइट। वही आपको नोकिया के फोन आउटडेटेड हो गए तो अगर नोकिया चाहे तो नहीं बेच सकता हमने फोन। तो सिंपल फंडामेंटल्स में बात करो, ये आप सब भूल जाओगे वीसी क्या होता है, आपके प्रोडक्ट में दम होगा ना अपने आप वीसी आपके पीछे आएगा। प्रोडक्ट में दम नहीं होगा तो आप कितना भी ट्राई कर लो 100 वीसी पे चले जाओ, वो सब बोलेंगे कि यार ये क्या नया है हमारे पास। तुम्हारे सिंपल सी बात है ना यार, हर इंसान को नया प्रोडक्ट ट्राई करना होता है, आपके यहाँ प्रोडक्ट ही नया नहीं है, राइट, तो कोई क्यों आया? आप इसी से एग्जांपल ले लो, आप लोग जामिया में पढ़ रहे हो, अगर मैं आपको आज की डेट में एमिटी वाले एक एमिटी का मैं स्पोक्स पर्सन बन के आऊंगा, मैं आपको बोलूँ एमिटी ज्वाइन कर लो,
मैं आप सबको 1,00,000 रुपए दूंगा, आप लोग करोगे ज्वाइन? नहीं करोगे राइट? बिकॉज यू नो, पहला क्वेश्चन ये होगा कि अलग के मारे में तुम्हारे पास अलग डिफरेंस क्या है यहाँ से, क्या क्रेडिबिलिटी है, क्या डिफरेंस है, क्या क्वालिटी है आपकी? आपको पता है जामिया की पढ़ाई की क्वालिटी से बेटर है, तो आप जामिया में रुकोगे, ब्रांड वैल्यू बेटर है। तो ये सारी चीजें आप अपने धंधे में भी अप्लाई करके देखो। आप, मैं कह रहा हूँ आप सिंपल जो है एक चीज ही पढ़ लो, एज सिंपल एज कुछ भी ले लो यार। मैं कह रहा हूँ एक प्लेट की फैक्ट्री खोल लो आप, राइट, डिस्पोजेबल प्लेट्स की। लेकिन अगर वो डिस्पोजेबल प्लेट मार्केट में सबसे बढ़िया क्वालिटी की और सबसे वैल्यू फॉर मनी दाम पर है ना, तो आपका मार्केट में अपने आप प्रोडक्ट मिलेगा, राइट। ऐसा कुछ नहीं है मार्केट में जो नहीं मिलता। उसकी नीड असेस करो कि मार्केट में इस प्रोडक्ट की नीड है और आपकी क्वालिटी कितनी बेटर है और इसमें कितना मार्जिन है। ये तीन चीजें अगर क्लियर है तो आप मार्केट में आग लगा सकते हो, सिंपल, किसी भी चीज के साथ। लेकिन जब तक ये क्लैरिटी नहीं है तब तक मत कूदना, पैसे आई थिंक बर्बाद कर लोगे आप। तो इट इज लाइक एज सिंपल एज दैट, मतलब, और इसमें कोई कोई वो नहीं है, फैंसी वर्ड्स नहीं है, कुछ भी नहीं। अच्छा, आपने लाइक कभी बताया था क्या पर एक साल हो गया अभी अराउंड ये सेवन फूड्स का, तो लाइक और स्टार्टिंग में काफी बड़ी प्रॉब्लम होती है, लोग बजटिंग नहीं करते हैं। फाइनेंस ले भी लिया आपने, वेंचर पैसे ले लिया, तो बजटिंग नहीं करते हैं। लाइक व्हाट वाज योर टेक ऑन दिस, की आपने कैसे इसको मैनेज किया था? हमारे केस में भी नहीं करी थी, हमें लगा था कि हमने 5 कैंटीन तक खोल ली थी, बट प्रॉब्लम ये है कि हमारा मॉडल अनस्टेबल हो गया प्योर 5 और हमने रिस्क एनालिसिस किया नहीं था, तो हमारा ऑलमोस्ट वो सारा पैसा उसी चीज में डूब गया। एंड कोविड था तो डिमांड भी बिल्कुल नहीं आई। तो अल्टीमेटली व्हाट आई एम सेइंग इज, जब आप पेन एंड पेपर लेके बैठोगे ना, कम से कम 6 महीने तो सिर्फ आपको ये सब, जब एक आइडिया और एक गैप स्ट्राइक कर गया ना कि यार ये मार्केट में बड़ा गैप है मैं फिल कर दूँ, तो 6 से 7 महीने, 1 से 2 साल आप सिर्फ उसको बैठ के एनालाइज और अपने मॉडल को शार्पन करो। उसमें एक एक चीज होनी चाहिए, प्राइस, फाइनेंशियल मॉडल, बिजनेस मॉडल, ऑपरेशंस मॉडल, रिस्क एनालिसिस मॉडल, हर चीज, सप्लाई चेन मॉडल, ठीक है, मार्केटिंग का बजट। एक साल में आपको वीसी से पैसा चाहिए उसको कहाँ लगाओगे? अगर वो नहीं कर रहे और वीसी के सामने विदाउट प्रिपरेशन जा रहे हो ना, और वो भी ऐसे प्रोडक्ट के लिए जा रहे हो जो कि इम्प्रूव भी नहीं है मार्केट, मतलब जिसकी मार्केट में नीड नहीं है, और जो मतलब ऐसा भी होता है कि कई बार लोग बोलते हैं कि यार, जैसे एग्जाम्पल ले लूँ मैं कि मैं वो जैसे सीडी है, आज की डेट में मैं बोलूँ यार मैं सीडी का 10 गुना ज्यादा अच्छा वर्जन बनाऊंगा, तो फूलिशनेस है ना, सीडी तो कोई यूज नहीं करता। तो आपको ये भी देखना मार्केट में नीड भी है भी कि नहीं उस प्रोडक्ट की, राइट। सीडी का अलग वर्जन पेन ड्राइव आया वो चले गया, लेकिन अगर सीडी का 10 गुना अच्छा डीवीडी में बनाया था नहीं चला ना, कि कौन यूज करता है डीवीडी आज की डेट में? तो आपको प्रोडक्ट के साथ साथ उसकी नीड भी देखनी है कि कितनी कितना लॉजिकल है वो चीज। और बेसिक उसमें इन सब चीजों में एक ही चीज काम आती है कि आपका क्या कहते हैं अपना बेसिकली, मतलब यार इसमें आपको कुछ नहीं सोचना, आपको लॉजिकली सोचना है, ठीक है, कॉमन सेंस, दैट इज द वर्ड, कॉमन सेंस लगाओ हर चीज में, असेस करो। आप अपने आप को एक केस स्टडी बनाओ कि यार मैं अपने आप को बाहर थर्ड पर्सन की पर्सपेक्टिव से देखता हूँ, डेली बेसिस पर मैं ये 10 चैलेंजेस फेस करता हूँ, क्या इनमें से किसी में भी एक फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी है जो मैं बना सकता हूँ इसमें, आपका वैसे अप्रोच करो, राइट। फिर प्रॉब्लम ढूंढो, प्रॉब्लम का सोल्यूशन देखो, तो मिलेगा कुछ। ऐसे अगर आप पूछ जाओगे ना तो कुछ नहीं मिलेगा ना आपको। और अभी आई थिंक इट इज नॉट इवन द राइट टाइम, मतलब ऐसा मत करो कि आज, क्योंकि दुनिया में हर कोई स्टार्टअप कर रहा है, हर कोई फैंसी जॉब्स में जा रहा है, कोई नीड नहीं है आपको उनसे इन्फ्लुएंस होने की। आप अपना पाथ खुद बनाओ, आप अपने 10 साल का एक गोल सेटअप करो कि यार 10 साल बाद मुझे अमेजोन के अंदर प्रोडक्ट मैनेजर बनना है, ऐसा अगर आपका पाथ है तो आप उसको फिर एक आपने गोल ले लिया कि अमेजोन में प्रोडक्ट मैनेजर बनना, उस गोल को फिर आप अपने छोटे छोटे 10 टास्क में डिवाइड करो और सब गोल्स में डिवाइड करो 10, उस सब गोल के लिए हरेक के लिए 10 टास्क एलोकेट करो और उन टास्क के लिए आप टाइमलाइन एलोकेट करो, तो जाके आपको क्लैरिटी आएगी कि क्या कैसे करना, राइट। टॉप टू डाउन अप्रोच लेके चलो, टॉप टू बॉटम अप्रोच, मतलब ये मेरे हिसाब से होना चाहिए। और इट इज ओके, आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको जो बोलेंगे यार हमें तो यार हमें ये सब नहीं करना, हमें तो आईएएस करना, राइट। तो ठीक है, आपको आईएएस करना है तो आपको अगर आईएएस अगर करना है तो मतलब हर चीज का यार यू हैव टू फॉलो मेथडोलॉजी, राइट। प्रॉब्लम एनालिसिस तो उसमें भी करोगे ना, कि प्रॉब्लम एनालिसिस आईएएस के अंदर क्या हो सकती है कि
आपके ऐसे कौन से स्किल्स हैं जिसमें आप लैब कर रहे हो, जैसे 10 सब्जेक्ट्स हैं? मैंने तो अभी देखो कि आप कहाँ स्टैंड करते हो, आप एक मॉक तो दोगे, मॉक टेस्ट आपको बता दिया कि अच्छा इन 10 एरिया में प्रॉब्लम है, मैं इनको फिक्स करूँगा, ठीक है, और उसके लिए प्लान बनाओगे, उस प्लान को फॉलो करोगे। तो मेरा बेसिक पढ़ना ये है कि बीट अ स्टार्टअप, बीट अ जॉब और बीट लाइक एग्जाम प्रिपरेशन, प्रॉब्लम टू सोल्यूशन वाली अप्रोच लेके चलो, ना कि पहले सोल्यूशन बताओ फिर और उसके लिए प्रॉब्लम हो, राइट। मतलब यही होता है बहुत सारे बच्चों के साथ कि फोर्थ ईयर तक आप बस यू कीप ऑन फूलिंग अराउंड, एंड फोर्थ ईयर में फिर क्राइसिस जब आता है तब आप सोचते हो अच्छा यार चलो अब तो मेरा गेट का पेपर निकला नहीं है, मेरा कैट निकला नहीं है, अब जो मिल रहा है वही कर, ऐसा ऐसा अगर हुआ तो फिर कुछ नहीं होने वाला। एक जो हाथ में आ रहा है वो पकड़ो, ऐसे नहीं। हाँ वो होता है ना, बहुत सारों के साथ होता है जिनको प्रॉब्लम आईआईटी जाना, तो जिनके हाथ में सिर्फ जामिया ही बचा, वो जामिया ऐसा तो कोई नहीं होगा जिसने बोला होगा पहले दिन के यार मैं जामिया ही जाऊँगा के बाद, राइट। या तो किसी का जो बी कॉम वाले उन्होंने बोला होगा यार हम तो एसआरसीसी प्लान कर रहे थे पर जामिया ना, तो अपना एक स्टैंडर्ड बना लो, एक गोल डिफाइन कर लो, अगर स्टार्टअप है तो स्टार्टअप का एक मेथडोलॉजी फॉलो करो, एग्जाम प्रेप है तो एग्जाम की मेथडोलॉजी फॉलो करो, और जॉब है तो जॉब का अलग एक पैटर्न होता है। लेकिन जब तक वो क्लैरिटी नहीं लाओगे ना तो तीनों चीजों में हाथ मारोगे तो कुछ नहीं मिलने वाला, राइट। एक चीज इज व्हाट यू नीड, सिंपल। और अगर वो चीज अभी नहीं पता ना तो कोई दिक्कत नहीं है, तब यू कैन एक्सपेरिमेंट अ लॉट टिल योर सेकंड ईयर थर्ड ईयर, बट जितनी जल्दी क्लैरिटी आ जाए उतना इम्पोर्टेंट है, राइट। और लिमिटेड आप इन्फ्लुएंस हो गए तो मतलब आपका ही लॉस होगा। Do you have like time for questions or shall we like just conclude? हाँ I think we have few questions in chat box. 10 minutes के लिए question कर लेते हैं। Okay. Okay, so the first question was from Tapanjit and he was asking that sometimes it happens that you have the idea everything and you have the proper action plan, but you don't have the resources to build the proper prototype and where to start. Like that is not clear. Actually. So like what is your take on this? How should we move about it? यार उसके लिए तो मैंने बताया ना नेटवर्किंग करो अभी से, वो प्रॉब्लम जब आती है जब आप नेटवर्किंग नहीं बिल्ड करते हैं, है ना। आपके पास अभी पूरा टाइम है, लिंक्डइन है, हमारे टाइम पे लिंक्डइन भी नहीं होता था। मैं पहला क्लास का अपना बच्चा था जिसने फर्स्ट ईयर में लिंक्डइन पे अपना अकाउंट बनाया, तो आप लोगों में से अगर लिंक्डइन पे नहीं हो आज की डेट में तो सब लिंक्डइन पर आओ, ठीक है। 10 ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जो आज की डेट में आप सिर्फ वहाँ पर जाकर इंटरेक्ट कर सकते हो, तो वो करना स्टार्ट करो। कॉलेज में एक दूसरे के साथ, आपकी क्लास में भी तो 70 बच्चे हैं ना, टॉक अराउंड, डिस्कस किया, आई एम बिल्डिंग दिस स्कूल स्टार्टअप, वुड यू लाइक टू जॉइन मी। अगर नहीं कर रहा तो मतलब देयर आर एम्पल रिसोर्सेज यार, पोस्ट अ स्मॉल, पुट अ स्मॉल पोस्ट ऑन लिंक्डइन, केयर आई एम बिल्डिंग दिस स्कूल आइडिया, वर्किंग ऑन दिस स्कूल आइडिया एंड आई एम लुकिंग फॉर पीपल टू जॉइन, डाल दो उस पर, क्यों नहीं करेंगे। 10 जगह हाथ मारोगे एक जगह तो कोई पिकअप करेगा आपको, राइट। Okay, everyone must have asked you ki problem kya hui thi, kya kaise kiya tha, but I'll just refrain from that and I'll ask ki aisa kya ek achhi kya cheez hui thi aapke sir jisne aap like currently suppose karte rahe ki ha yaar karna hai to karna hai aise, like aisi kya choti choti small aisi koi achhi cheez hui thi aapke sath? Yaar achhi cheez to yahi, matlab achhi cheez nahi hoti jo main wahi fir se bataunga, agar aapko startup karna hai na to uska, mere ko ye pata tha ki mere ko kudna hai business mein ultimately, right। तो मैंने फर्स्ट ईयर से अपनी वो पर्सनालिटी शेप करनी स्टार्ट कर दी थी बाय ओपनिंग क्लब्स, राइट, बाय ऑर्गेनाइजिंग वेरियस थिंग्स इन कॉलेज। तो जब मैं स्टार्टअप करने के टाइम पर आया तो कंपनी खोलना मेरे लिए कोई टफ चीज नहीं थी, राइट, बिकॉज मैंने अपना एक बेस बनाया, मेरे पास वो कॉन्फिडेंस था कि कैसे कि खोलनी है तो खोलनी है, राइट। क्योंकि मैंने कॉलेज के अंदर ही 10 सोसाइटीज करी थी, फिर फेलोशिप में 100 चीजें करी थी, तो वो चीज आसान हो गई थी और नेटवर्क भी बिल्ड किया था फेलोशिप में। तो इसीलिए मैं यही कह रहा हूँ कि आप लोग नेटवर्किंग अभी करो, हासिल करना, अगर स्टार्टअप करना है तो हासिल करो अभी से, ठीक है, ताकि आगे जाकर वो बिल्कुल स्मूथ हो जाए आपके लिए, क्या है वो डर निकल जाए अंदर से कोई भी चीज नहीं स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। मतलब एग्जाम्पल उसका ऐसा है कि आज के डेट में अगर मैं आपको जाके बोलूँ कि आपको मतलब 10 लाख लोगों के सामने जाकर स्पीच देनी है, वो हमारा जो वो है ऑडिटोरियम है, राइट, उनमें पूरी ऑडियंस के सामने एक स्पीच देनी, तो आप में से आधे लोग बोलोगे यार हमने तो ऐसा कभी कुछ किया ही नहीं, राइट, डर लग रहा है, मतलब आपको अजीब लग रहा है, राइट, इतने सारे लोगों के सामने आप स्पीच दे रहे हो।
लेकिन अगर मैं बोलूँ कि यार आप बचपन से फर्स्ट ईयर में एक स्पीच छोड़ी दो, सेकंड ईयर में एक और दो, थर्ड में एक और दो, फोर्थ में एक और दो, तो जब तक आप फोर्थ ईयर में पहुंचोगे आपका डर भी निकल जाएगा। एक प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट बोला इसका। हाँ मुझे वैसा ही, मतलब मैं बोल रहा हूँ कि हसल करना स्टार्ट कर दो, नेटवर्क बिल्ड करो और अपने आसपास जो एनवायरनमेंट को ऑब्जर्व करना स्टार्ट करो। तुम्हारे बीटेक या अपना आप अपना जामे के कोर्सेस की क्वालिटी देखो ना कि बुरी है, राइट? आज के डेट में जो क्वालिटी अगर पढ़ाई जाती है वो चीज़ें कहीं कहाँ यूज हो रही है, कहीं भी नहीं हो रही, राइट? तो अब आप एक चीज सोचो, आप में से कोई अगर चार बंदे मिलकर एक टेक स्टार्टअप खोलते कि हम एक ऐसा स्टार्टअप चलाएंगे जिससे कि ये जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम इससे एप्लीकेशन वाली, मतलब हम इसको एप्लीकेशन के थ्रू पढ़ाएंगे, तो जिससे कि फंडामेंटल्स क्लियर हो, एटलीस्ट इंजीनियरिंग, तो जिससे कि लोग भूले ना जो उन्होंने पढ़ा, उस चीज में क्यों नहीं आएंगे आपके पास बच्चे लेने का, मतलब समथिंग लाइक दैट। तो आपको वही प्रॉब्लम ऐसी ढूंढनी है जो एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है, जिसके लिए लोग पैसा देते हैं उसको सॉल्व करवाने के लिए, ओके डिमांड आपकी, लाइक आप जो सर्विस प्रोवाइड कर उसकी डिमांड हो एक्चुअली मार्केट में। ओके सो एनीवन एल्स हैज अ क्वेश्चन देन यू मे प्लीज जस्ट पोस्ट इन चैट बॉक्स एंड वी विल आस्क इट फॉर यू। ओके हाउ डिड यू, या वी हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम सगुप्ता एंड शी हैज दिस क्वेश्चन दैट हाउ डिड यू ओवरकम योर सेटबैक्स, लाइक इफ यू फेस्ड एनी व्हाइल स्टार्टिंग योर ऑर्गेनाइजेशन। यार सेटबैक तो मतलब वो तो आई थिंक पार्ट एंड पार्सल ऑफ लाइफ है, सेटबैक्स तो हमेशा ही रहते हैं। लाइक सेटबैक्स किस में आ सकते हैं, मेरे टाइम पे तो आते थे जीपीए गंदी आ गई एक हो गया, आईआईटी में नहीं हुआ दूसरा सेटबैक हो गया, और क्या सेटबैक हो गया, मतलब यही सब रहते थे यार। और ये स्टार्टअप नहीं चला, राइट? अब मेरा पहला मॉडल नहीं चला, मैं तो सब कुछ बंद करके बैठ जाऊँ, राइट? बट आई एम स्टिल हसलिंग टू आई फाइंड आउट टाइम टू फिक्स द मॉडल या किसी तरीके से चल जाए। तो सेटबैक वेटबैक कुछ नहीं होता इतना, अगर आप मेरे हिसाब से आप ना वैसे ये कि प्रॉब्लम्स को प्रॉब्लम्स की तरह लो, ठीक है, एंड जितना जल्दी उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की मेंटालिटी लाओगे ना अपने अंदर, क्या है प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड, तो आपका कुछ होएगा। अगर प्रॉब्लम को लेके रोते रहोगे ना कि यार मेरी ये चीज़ खराब हो गई एंड अब मैं क्या करूँ, अब कुछ नहीं हो सकता, तो सही में कुछ नहीं हो पाएगा। मतलब आप अगर एक चीज़ नहीं चल रही ना कोई आपकी लाइफ में सही, तो उसका जल्दी से सोल्यूशन ढूंढो और इम्प्लीमेंट करो सोल्यूशन। वो वैसे आई थिंक दैट इज हाउ आई अप्रोच थिंग्स। अगर मैं टाइम वेस्ट नहीं करता था किसी भी एक चीज पर, अगर नहीं चल रही तो यार दूसरा अल्टरनेट हमेशा होता है चीज का। अच्छा व्हाट वाज द रिस्पांस फ्रॉम योर पीयर ग्रुप एंड पीपल अराउंड यू, कि लाइक यू वर स्टार्टिंग लुक सो मेनी थिंग, आगाज तालीम, क्विज क्लब एंड देन तो वो वैसे ही कहते थे ना कि यार क्या टाइम वेस्ट कर रहे हो, वेट की बढ़ाई कर लो, नो दोस थिंग्स। तो ठीक है, मतलब हर किसी का अपना बात होता है, आपको जब कोई दूसरा एडवाइस देता है ना वो अपने फ्रेम ऑफ माइंड से दे रहा है, बिकॉज उसकी जर्नी आपकी जर्नी से बहुत अलग है, राइट? तो आप सुन लो सबकी, आपको होना आप बट मां करोगे तो अपनी ही, राइट? तो हां लाइक वो एडवाइस जो आता है उसके परसेप्शन से आती है ना कि आपके से आप क्या देख रहे हो बिल्कुल अलग होगा। मैं अभी भी वही बोलूंगा, पहले अपने बिल्कुल फंडामेंटल्स क्लियर करके अपना रोड मैप क्लियर रखो कि मैं आज फर्स्ट ईयर में या सेकंड ईयर में आया हूं, फोर्थ ईयर के एंड में मुझे कुछ भी करके आईएएस का एग्जाम निकालना, ठीक है? अब मेरे को लोग चाहे पागल बोले, चाहे ये बोले, चाहे मेरी सीजीपीए 6 पे गिर जाए, चाहे मैं क्लासेस में प्रोफेसर बाहर निकाल ले, मेरे को क्रैक करना है तो करना है, नो देर इज नो टू डाउट्स अबाउट इट। पहले डाउट पहले चांस में निकला तो मैं अपने आप को दो चांसेस और, सिंपल, राइट? तो आपके माइंड में क्लैरिटी है, अब आप अपने माइंड में कुछ और डालोगे नहीं, ना स्टार्टअप डालोगे, ना जॉब डालोगे, ना गेट डालोगे, ना कुछ डालोगे, क्रिस्टल क्लियर माइंड है आपका। आपने ये भी माइंड में क्लियर बना लिया कि अब चाहे जीपीए गिर जाए बट मेरा आईएएस निकलना है, राइट? तो आपका जब इतना क्लैरिटी ऑफ माइंड आ जाएगा तो आपको लोग कोई भी कुछ भी बोलेंगे तो आपको क्या फर्क पड़ेगा, आपको पता है ना आप अपने पाथ पे अपने अपने हिसाब से सही जा रहे हैं। अगर कोई दोस्त आपका बोल रहा है यार चलो 6 सीजी पे आ गए तो पढ़ाई भी करना फेल हो जाएगा, उसको थोड़ी पता है कि आपके लॉन्ग टर्म प्लान्स क्या है। तो वो क्लैरिटी ले आओ अपनी, आज ही बल्कि बैठो अपना एक पेन एंड पेपर है व्हाइट बोर्ड पे बैठो और डिसाइड कर लो कि भाई 3-4 साल बाद या 2 साल या 1 साल में मैं ये करने वाला हूँ, फिर उसको डिवाइड कर लो छोटे छोटे प्रॉब्लम्स में और सॉल्यूशंस में, एक कैलेंडर प्रॉपर उसको इंप्लीमेंट करो, वही एक तरीका होता है। अगर 10 चीजों में हाथ मारोगे तो कहीं कुछ भी नहीं होगा एक चीज पे ही। और अगर नहीं पता कि क्या करना है ना तो पहले मार्केट की स्टडी करो, देखो कि लोग क्या कर रहे हैं आसपास, तुम्हें किस चीज में एक्साइटमेंट होती है। एंड एक्साइट मैं मतलब ये भी बता रहा हूँ, अगर आपकी एक्साइटमेंट इस चीज में भी है ना कि आपको एक रेस्टोरेंट
फास्ट फूड की दुकान खोली है, राइट, ठेला भी चलो अच्छी दुकान लगानी है, आप उसमें भी पैसा बना दो, एक आप फ्रेंचाइजी बिजनेस खड़ा कर सकते हो, लेकिन आपको क्लैरिटी तो चाहिए ना। आप ट्यूशन मास्टर बन गए, राइट, बीटेक के बाद किसी ने मना तो नहीं किया, लेकिन अगर आपको क्लैरिटी नहीं, आप उससे पैसा कैसे छापोगे, तो जिसको जो बोलना बोल रहे, आप तो पैसा छाप रहे हो ना। Like what I could infer from your existence, you should have faith in your plans and you should plan accordingly properly. हाँ, और मतलब यार faith वही भी ना चली जाती है बीच में कहीं, but आप pen and paper पे लिखकर एक चीज को commit कर दोगे, ठीक है, और उस पर लगे रहोगे, ज़्यादा सोचोगे नहीं ना किसी और चीज़ के बारे में, तो आपकी चीज़ वो complete होगी और ज़्यादा बात नहीं करोगे उसके बारे में, तो I think आपका वो चीज़ चलती है, वो success आप होते हो उसमें। अगर यू विल जस्ट फूल अराउंड सेइंग कि मैं ये चीज कर रहा हूँ और करोगे नहीं ना उससे मेहनत, तो मतलब यहाँ पर भी वही बात आ गई ना, आप एक आई एस की तैयारी कर रहे हो और एक मैं कर रहा हूँ, मैं दिन के 20 घंटे दे रहा हूँ, आप दे रहे हो 4 घंटे और उसके बारे में दुनिया को बता रहे हो, तो पेपर निकलने की प्रॉबिलिटी मेरी ज्यादा है ना, राइट, क्योंकि मैं प्रॉब्लम आई एस इज अ प्रॉब्लम, राइट, आई एस इज अ प्रॉब्लम स्टेटमेंट, अगर आई एम सॉल्विंग इट बाय गिविंग 20 आवर्स अ डे, राइट, तो मैं ही निकालूंगा ना, आप तो नहीं निकाल पाओगे, क्योंकि मैं प्रॉब्लम को ज्यादा अच्छे से सॉल्व करने की ट्राई कर रहा हूँ। हर चीज वही है, प्रॉब्लम और सोल्यूशन के तरीके से ही लेके चलो, कि दिस इज द प्रॉब्लम विच आई एम ट्राइंग टू सॉल्व, अब वो भाई भले एग्जाम हो या जॉब हो या स्टार्टअप हो या कुछ भी ना हो, एनजीओ, राइट, कि ये एक एनजीओ है मैं खोलना चाह रहा हूँ और ये मैं ऐसे करूँगा, इसका एक पाथ है, और अगर मेरे को पाथ की क्लैरिटी नहीं, तो मैं मेंटर जोड़ूंगा जो कि मेरे को पाथ की क्लैरिटी दे, वो वैसे ही होगा, इसलिए प्रॉब्लम ये होती है फोर्थ ईयर में आगे किसी के एग्जाम्स इसलिए नहीं निकलते, बिकॉज क्लैरिटी नहीं होती। अगर और जो बच्चा एग्जाम निकाल रहा है ना, वो आपको नहीं बताएगा, बट वो फर्स्ट ईयर से उस चीज को लगा, उसने फंडामेंटल इतने स्ट्रॉन्ग करे होंगे स्कूल में कॉलेज में, तो जाके उसका वो क्लियर होगा, उसका बेस बना रहा, आपका बेस ही नहीं है, और आप फिर आप अपने आपको कंपेयर कर रहे हो किसी और से जिसका बेस बना हुआ है, तो आप तो फेल ही हो गए उस चीज में। हाँ, तो मतलब वही है यार, रियलिस्टिक रहो पहले, मैं अपने आप को क्वेश्चन करो कि क्या करना है, वो क्या अगर मिल गया या वो प्रॉब्लम मिल गई, फिर सोचो कि उसका सलूशन कैसे निकालना है, कितना टाइम है हाथ में, और क्या वो चीज परस्यू करना लॉजिकल भी है। आज की डेट में अगर आप में से कोई बोलते हैं मैं क्लर्क बनना चाहता हूँ, तो लोग तो फिर सही बोले, फिर तो लोग अगर पागल बोल रहे तो सही है ना, क्योंकि लॉजिकल चीज नहीं है ना, आप अच्छी यूनिवर्सिटी से बन के क्लर्क थोड़ी बनो, या कोई बोले मैं प्योर बनना चाहता, मतलब आपका गोल एस्पिरेशनल भी होना चाहिए, धर्म का गोल होना चाहिए ना, तो मतलब यही सारे फैक्टर्स है, ये सब ध्यान में रखोगे तो आई थिंक यू गाइस देन आर इन गुड हैंड्स, अदरवाइज फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर के बाद वही रियलाइज होगा कुछ भी नहीं मिला, फिर आप जॉब्स और इंटर्नशिप जो होते हैं, कोलिंग उतना लाइक उसके अकॉर्डिंग नहीं कर प्लान कर रहे, तो इट इज लाइक नॉट फ्रूटफुल ऑब्वियसली। हां बिल्कुल, मतलब कुछ उसी तरीके से, बट वही है कि अपनी क्लैरिटी लाओ हर चीज की, हर चीज को क्वेश्चन करो, ऑब्जर्व द एनवायरनमेंट अराउंड योरसेल्फ, और एक बार जब वो आ गई, वो आपको मतलब एक बार क्लियर मतलब एक क्लैरिटी स्ट्राइक कर गई ना, मतलब आप में से कुछ लोग होंगे डेफिनेटली इस पर, जिस जो कि शायद जिनका ड्रीम ही होगा गवर्नमेंट जॉब, राइट, हो सकता है ना ऐसा, कोई तो होगा, राइट, तो अगर उसकी गवर्नमेंट जॉब है, वो इस ग्रुप पे आके इन्फ्लुएंस हो जाएगी, नहीं यार गवर्नमेंट जॉब बेकार है, मैं स्टार्टअप ही करूँगी, ठीक है, तो फिर तो मैं तो बोलूँ कन्फ्यूज हो आप लोग, एक अपना क्लियर फ्रेम ऑफ माइंड से बैठ के एनालाइज करो, वॉट इज दैट वॉट यू वॉन्ट, अगर वो पता है तो वेल एंड गुड, फिर उसका पाथ डिफाइन करके उस पर लग जाओ आज से, अगर वो नहीं पता तो टॉक टू पीपल, नेटवर्क करो, लोगों से समझो कि क्या लोग कर रहे हैं और क्या ऐसा है उनमें से, क्या ऐसी चीज है जो आपको अट्रैक्ट कर रही है, फिर उसमें अपस्किलिंग करके फिर उस चीज में कूद पड़ो, राइट, यही दो तरीके होते हैं, और तो मैंने देखा नहीं कोई और तरीके से आप कर सकते हो कोई चीज अच्छी। Okay, so I think there is no question from audience also, and I am also done with all my questions, so let's conclude the session. Yeah. So, just a formal vote of thanks. Yeah, thank you so much, guys. Okay, so, yeah.
thank you so much, sir, for joining us for this session, and I thank all the other audience also for being with us. And it was absolute an honor and very like nice thing to like have an alumnus talk to us, and we all, I think we all enjoyed this session very much because you answered all of the questions also, and you made that clarity ki startup karna to kaise karna hai, cheeze kya important hai, aur tumhe kya like kis stage pe tumko kis tarah se kaam karna chahiye, which I think is very fruitful for us also and for all my audience also. So thank you so much for joining us. Thank you. Thank you all for joining, and we have a lot of opportunities which we come and take like which come with daily for you guys, and you can visit our social media handles and everything for getting all the opportunities. We also have lots of internship opportunities right now going on, and other job opportunities such as CTO, CXO, then CSO, about which we keep posting on our social media handles. So you must go ahead and check out once our social media handles. Thank you so much for joining. Good night.